रहे हैं मुझे। मारता हूँ मैं। अरे नहीं मारना। मेरे को डर लग रहा है। मारता हूँ मैं। ऐसी कैसी मार रहा है? खाने के लिए तो बोल रही हूँ, खा के सो जाना। फिर तू खा के सो जाना ना। तो से बेबी सो रहा है। खा के सो जाना ना बिट्टू। खा के सो जाना बिट्टू। मारता हूँ मैं। क्यों मार रहा है? मेरे बच्चे क्या बात? मेरे बच्चे क्या बात? मेरे बच्चे क्या बात? गोपी आ रही है। गोपी आ रही, गोपू आ रही, गोपू आ रही। कुडे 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 कुडे। कुडे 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 कुडे। गोपू को भी नींद आ रहा है। गोपू को भी नींद आ रहा है। नींद आ रहा है। और तू किधर है? इधर आ। मारता हूँ मैं, मारता हूँ मैं, बस मारता हूँ मैं। अच्छी मारूंगी, अच्छी मारूंगी, अच्छी मारूंगी, अच्छी मारूंगी, अच्छी मारूंगी, अच्छी मारूंगी, अच्छी मारूंगी। ओह गुल्लू को गुच्छा रहा है, गुल्लू को गुच्छा रहा है, गुल्लू को गुच्छा रहा है, गुल्लू को गुच्छा रहा है। बहुत सारा गुच्छा रहा है, बहुत सारा गुच्छा रहा है, तेज वाला गुच्छा रहा है। से टुकड़ा बेबी। ओह कुटी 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 कुटी। क्यों मारता है? खाने के लिए तो बोल रही हूँ, खाने के लिए तो बोल रही बेटे को। खा के फिर सो जाना। क्या हो गया बेटे को? गुस्सा आ रहा है क्यों? क्या बेटू? अब बोलो इतना गुस्सा क्यों है? खाने के लिए तो बोल रही हूँ। छोटा बच्चा नाश्ता नहीं खाएगा फिर बड़ा कैसे होगा? अभी तो तू खा रहा था। जैसे मैं कैमरा ऑन करती हूँ बस सो जाओ। हाँ अभी ऐसे ही तो खा रहा था तू। बेटा गोला खा रहा है। ऐसे कौन खाता है नीचे रख के? बेटू हाथ में पकड़ के खाओ। शाबाश। हाँ ऐसे पकड़ के खाओ। अच्छे बच्चे ऐसे ही पकड़ के खाते हैं। शाबाश। गोभी भी पकड़ के खा रही है। अभी मैं नहीं आ रही। नहीं सोना नहीं, खा लो फिर सो जाना। अच्छा अपने सारे फ्रेंड्स को बाय बोल दो। बाय बेटा।